मुल्के पाकिस्तान की अजीम शख्सियत मुजाहिद मिल्लत वकील विलायत अली सैयद गजूर साबिर बियल इन्हें तो बाद सरदार मुसा खान उन्हें तो बाद पीर सैयद सागर बादशाह खाना मलिक। बस ठीक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بجاه محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المقربين المنتخبين المنتجبين يا رب العالمين مجلس عزاء منظور و مقبول فرما हाजत मंदन दे हाथ बुलंदिन जो दुआ करे आमीन आखे दुआ मुस्तजाब फरमा। कोई बीमार है सेहत याब फरमा। बे औलाद है नेक औलाद अता फरमा। तमाम दे मरहूमीन बशर्ते के मोमिन होमिन तमगफिरत फरमा। पूरी दुनिया च अमन द बोल बाला फरमा। दहशत गर्दा को शरपसंदा को नीस्तो नाबूद फरमा। इमाम जमाना सरकार दा हुणे ज़हूर फरमा। अल्लाहुम्मा जी जरूर सही ने। मैं पहले दुआ मंगी खड़ा मोमिन मेरा अपना पियो ही मोमिन होवे तल्ला बख्शे। हाँ अल्लाहुम्मा सल्ले अला मोहम्मद वाले सलावात बावाज़े बुलंद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जाओ अली मोमिन मुनाफिक दी पहचान। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वल्लाहु किबतु लिल मुत्तकीन व जन्नतु लिल मुमिनीन वन्नारु लिल काफिरीन वल मुनाफिकीन। अस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अबिल कासिम मुहम्मद अम्मा बाउद फकत काउल सुभान हुताउल फि किताब अहल मजीद बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम अल हक मिन रब्बिक फला तकुनन मिनल मुमतरीन सलावात इजाजत है से जिक्र पाक मैं आयत पढ़ी है कुरान दी। अल्लाह डायरेक्ट मुखातिब है अपने रसूल नाल ते हुक्म खास उल खास पिया देंदा है अपने महबूब को। मेरा रसूल है जेड़ा हक है ना हक
ਇਹ ਤੇਰੇ ਰੱਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਕਹਿੰਦੀ ਤਰਫੋਂ ਤੁਹਾਡੇ ਰੱਬ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਫਲਾ ਤਕੂਨਨ ਮਿਨਲ ਮੁਮਤਰੀਨ ਜ਼ਮਾਨਾ ਸ਼ੱਕ ਕਰੇ ਤੁਸਾਂ ਹੱਕ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਨਹੀਂ ਕਰਨਾ ਸ਼ੱਕ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਚੋਂ ਨਾ ਬਣਾਏ ਹੱਕ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ ਚੋਂ ਵਸਤੀ ਮੁਰਾਣੀ ਵਾਲੇ ਹੱਕ ਹੈ ਕੌਣ ਜਿਹਦਾ ਕਲਮਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਉਹਦੇ ਨਾਂ ਦੀ ਸੂਰਤ ਹੈ ਦੂਜੀ ਆਇਤ ਹੈ 47ਵੀਂ ਸੂਰਾ ਹੈ ਸੂਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੈ ਦੂਜੀ ਆਇਤ ਅੱਲਾ ਦੱਸੇ ਜੋ ਹੱਕ ਹੈ ਕੌਣ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّدٍ وَهُوَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ كَفَّرَ عَنْهُمْ سَيِّئَاتِهِمْ وَأَصْلَحَ بَالَهُمْ جڑے ایمان لائے جنہیں عمل صالح کیتے جڑے اوندے تے ایمان لائے جے کو اسا محمد تے نازل کیتے اوہو تا حق ہے وَآمَنُوا بِمَا نُزِّلَ عَلَى مُحَمَّدٍ وَهُوَ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ جڑا محمد تے نازل تھے اللہ دا ساتھ چھوڑے جڑا نازل تھے وہ حق ہے من تے بھاویں نہ من محمد تے دو چیزاں نازل تھیں یا قرآن نازل تھے یا علی دی ولایت نازل تھے قرآن ہی نازل تھے ان نحنو نزلنا علیک القرآن تنزیلا قرآن نازل تھے یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک رسول او پوچھا جیڑا تیرے رب دی طرفوں تہاڈے تے نازل تھی چکے علی ولی اللہ نازل تھے قرآن نازل تھے علی دی یاری قرآن نازل تھے علی دی ولایت نازل تھئی ہے تے اللہ دے جیڑی شے محمد تے نازل تھئی ہے اوہ تا حق ہے اوہ تا حق ہے تے ایندے تے شک نہیں کرنا شک پوچھیندا اوہی شے دا ہے جیندے تے شک ہوئے ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਰਦਾਰ ਮੂਸਾ ਖਾਨ ਬਾਈ ਸਾਗਰ ਪਾਸ ਕੈਮਰੇ ਵਾਲੇ ਚਾਹ ਕੇ ਮੇਰਾ ਕੈਮਰਾ ਵਿਕਾਉ ਹੈ ਡਾ ਬੰਦੇ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਖੇਲਣ ਵਾਸਤੇ ਨੌ ਮਸ਼ਵਰਾ ਖੜੇ ਕਰੇ ਨੇ ਬਈ ਦੇਖਾਂ ਹੇ ਇੱਕ ਨੰਬਰ ਦੇਖਾਂ ਚੈਨਲ ਦਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਮੀਆਂ ਦੇਖੋ ਖੁੱਲ੍ਹਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਬਣਾ ਹੋਇਆ ਤੂੰ ਡਾਵਾਂ ਆਏ ਊਂ ਆ ਕੇ ਪੈਸੇ ਕਿਤਨੇ ਨੂੰ ਆ ਕਿਤਨੇ ਪੈਸੇ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਕੁੱਡੇ ਗਿਣ ਕੇ ਲੱਗਾ ਗਏ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਗਿਣ ਕੇ ਲੱਗਾ ਗਏ ਨਾ ਉਹ ਕੋ ਪਾਕਾ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਪੁੱਛਦੇ ਖੜੇ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੋ ਸ਼ੱਕਾ ਗਿਣ ਕੌਣਗੇ ਜਾਂ ਕੋ ਪਾਕਾ ਜਾਂ ਕੋ ਕੈਮਰੇ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਹੋਵੇ ਉਹ ਪੁੱਛਦਾ ਖੜਾ ਹੈ ਘਿੰਨਾ ਨਾ ਘਿੰਨਾ ਜਾਂ ਕੋ ਅਲੀਯੁਨ ਵਲੀਉੱਲਾ ਤੇ ਸ਼ੱਕ ਹੈ ਉਹੀ ਪੁੱਛਦਾ ਖੜਾ ਹੈ ਪੜ੍ਹਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹਾ ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਹਿਰ ਨਾਜ਼ਿਲ ਥੀ ਵੇ ਉਹ ਤਾਂ ਹੱਕ ਹੈ ਕੋਈ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਨਾ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਨਾ ਇੱਥੇ ਰੱਖਦੇ ਮੈਂ ਬੜਾ ਔਖਾ ਖੜਾ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਹੱਕ ਹੈ ਇਹ ਅੱਲਾ ਯੱਕੇ ਵਾਅਦੇ ਕੀਤੇ ਮੋਮਨਾਂ ਨਾਲ ਹਨ ਹਾਂ ਹਾਂ ਮਗਫਿਰਤ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਮੋਮਨ ਨਾਲ ਫਲਾਹ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਮੋਮਨ ਨਾਲ ਨਿਜਾਤ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਮੋਮਨ ਨਾਲ ਜੰਨਤ ਦਾ ਵਾਅਦਾ ਮੋਮਨ ਨਾਲ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਕੁਫਰ ਓ ਈਮਾਨ ਦਾ ਮਿਆਰ ਹੱਕ ਕੋ ਕਰਾਰ ਦਿੱਤੇ ਅਲੀ ਦੀ ਵਿਲਾਇਤ ਕੋ ਹਾਂ ਹਾਂ ਇਹ ਕੋਈ ਵੀ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲਾ ਪੜ੍ਹੇ ਨਾ ਤਾਂ ਵਦ ਮਜਮੇ ਦੋ ਲੇਦੇ ਦੇਖਾਂ ਇੱਥਾਂ ਕਿਆ ਪਿਆ ਲਿਖੇਂਦੇ
तुसा थोड़े हो ते गदीर सवा लख अल्लाह दे हुक्म नाल जेला रसूल ऐलान कर खड़ा है ना तो अल यौम अकमल तो लकुम दी आयत पिछे नाजिल थी है पिछली आयत अल्लाह रसूल को पिया दे अल यौम यायस लजीना काफरु मिन दीनकुम अद ऐलान तक कर खड़े फिर आद हाथ नप के तो दिखा खड़े हूँ लगदा तो तेख अज काफिर तेरे दीन तू मायूस थी गए काफिर तेरे दीन तू ये नहीं सी आखा तेरे भिरा तू गल समझो यार ये नहीं सी आखा तेरे चचा जाद तू ये नहीं सी आखा तेरे दामाद तू आधे तेरे दीन तू तू आधे जुज है या नहीं अल्लाह रसूल को प्याद है अली दी विलायत तेरा दीन है कुफरो ईमान दा मयार अल्लाह हक को करार दिते बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वक़ुलिल हक्को मिन रब्बिकुम फमन शाअ फलयुमिन वमन शाअ फलयकफुर इन्हां को दसाचा हक ही वे अल्लाह दी तरफों तुहाडी मर्जी पोवे तो मोमिन बनो वमन शाअ फलयकफुर ते तुहाडी मर्जी पोवे तो काफिर बनो तो साबित होया कोई मोमिन है तो ही हक दी वजह तू मैं को वत वत न दसावना पोवे जो हक कौन है अल्लाह दा सा छोड़ा है कोई मोमिन है तो ओई अली जुन वली जुल्ला दी वजह तू अच्छा ए हुन डी है रात इंदी जिद क्या है रात हर शायद ही तकरीबन अमूमी तौर पर हिक जिद है ते मोमिन दिया दू जिद काफेरी मोमिन दी जिद है ते मुनाफिकी मोमिन दी जिद है ते इना दुहा को मोमिन नाल जिद है काफिरी मोमिन दी जिद मुनाफिकी मोमिन दी जिद हाँ अदे तुला खालिक मैं हुवल्लज़ी खलक़कुम फमिनकुम काफिरुन वमिनकुम मोमिन अदे खालिक मैं बंदे दो किस्म दे या काफिरिन या मोमिनिन काफिरी मोमिन दी जिद मुनाफिकी बोलो तोरा फुल अशिया है पे अजदाद है हर शय को पहचाना वेंदा है उंदी जिद दे नाल मोमिन ओ है जे हक दा इकरार कीते काफिर ओ है जे हक दा इनकार कीते ते हक दा कुफर ओ ईमान दे मयार को अल्लाह अली को करार दिते बंदे समझे ने बे जेड़ा नमाज पढ़े ओ मोमिन है नमाज वाजिब है मोमिन ते रोजा वाजिब है मोमिन ते ए कोई गारंटी नहीं भी जेड़ा पढ़े ओ मोमिन मैं चिट्टे जे को खड़ा आदा ते जीहो जिया सपी करे उंदे ते मुंह रख के खड़ा आदा अल्लाह कुफर ईमान दा मयार नमाज को करार नहीं दिता अली को करार दिते करार लीते है बोलो यार तुम्हारे पास एक बंदा एफ ए करावे उको आखो पढ़ा लिखा है ते जेड़ा बी ए करावे वो जहले उदे तू ज्यादा पढ़ा लिखा है तू 50 साल दी नमाज पढ़ के मोमिन है ते जे 6 लाख साल नमाजा पढ़ी हैं परे वाली गल कर कोनी पढ़िया इबलीस लहलान 6 लाख साल नमाजा पढ़िए ना पहले तो वो को मोमिन साबित कर हाँ
मैं स्पीकर दे, मैं आप नमाजी हाँ, तो छड़ा नमाजी ना, मैं नमाज ही पढ़दा, तो नमाज दे विच ही जिहड़ी नमाज है वह पढ़दा। नमाज मोमिन ते वाजिब है, नमाज तुलनी मोमिन दी है। हाँ वगरना जेड़े गैर मोमिन उन्होंने बारे अल्लाह प्या दे फलानु की मुलहुम यौम अलकियाम आते वजना अदे पढ़न दे इन्हा को घिनता मैं रोआसिन इन्हा दी नमाजा मैं मीजान ते तुलनी न दे सा इन्हा दी नमाजा इन्हा दे अमल मैं मीजान ते तुलनी मल मालिक इन्हां दा कोई जुर्म अदे उलाएक अल्लज़ीन कफरू बे आयात रब्बिहिम इन्हां दा इहो जुर्म है इन्हां मैडा इनकार नहीं कीता मैडियां निशानियां दा इनकार कीता है मेहरबानी हैदरी अली तो वड़ी आयत कोई नहीं अली तो वड़ी निशानी कोई नहीं अली दा इनकार होवे तो नमाज मीजान ते तुलदी नहीं हाँ? मैं स्पीकर ते खड़ के चैलेंज पिया करे ना ढेर सही ते कीतम कायनात विच जे सब तो ज्यादा नमाजा पढ़िया मैं उनको कुरान विच काफिर साबित करे ना गाल अगली वड़ी है जै सब तो ज्यादा नमाजा पढ़िया मैं उनको कुरान विच काफिर साबित करे ना ते जै हिक नहीं पढ़ी मैं उनको कायनात आलम दा सब तो वड्डा मोमिन साबित करे ना तो मुझे आखण का यह मतलब नहीं भी जेड़ा पढ़े हो काफिर आंदा तो जेड़ा ना पढ़े हो मोमिन आंदे गाल को पूरा सुने तो पिछे वजन करें हाँ हम अदा पढ़दा हुए तो छोड़ दे में भाई ये तो काफिर पढ़ देन यके पढ़न वाले तो काफिर नहीं नबियां दा सर हिदायत शी अलामा मिश्कीनी दी किताब विच नबियां दा सरदार आदे चार किस्म दे नमाज़हीन विच उतरे किस्म दे जहन्मीन एक किस्म दे नमाज़हीन जेड़े जन्तहीन तुहाडे पासे नमाज़ी के कुआ दिन जेड़ा नमाज पढ़े ते जेड़ा न पढ़े वो कुआ दिन बेनमाज ते अल्लाह सूरे माउन इज प्या दे फवाइलुन लिल मुसल्लीन अदे हलाकत नमाजियां वास्ते हर नमाजी वास्ते नहीं नल्लज़ीन हुम अन सलातिहिम साहून अदे हलाकत उन्हां नमाजियां वास्ते जेड़े नमाज ही पढ़ते हैं वाती नमाजा तू गाफिल इन नमाजा तू गाफिल इन वैले हलाकत ओए अगर अपने आप को ते अपनी नमाज को हलाकत तू बचावना चाहना है तो नमाज इच ऊकू रख जेंदे बारे हजरत उमर ही आखा हाई अली न होंदा तो मैं हलाक थी वन्या हां या अली मुश्किल मैं कह जे सब तो ज्यादा पढ़ियन कुरान प्या दे काफिर उन ज्यादा सस्पेंस ही तो गुनाह रखता वो कौन है वो शैतान है जो क्यों काफिर है शैतान चोरी की थी असी डाका कोई बदकारी कोई खसब की तक क्या असी इनकार कहंदा आदम दा तू कहंदा वदा करे ने ओ तुरापी दा इनकार करके अपने आप को काफिर सरवेंदा है तू अब तुराप दा इनकार करके अपने आप को मोमिन सरवेने घबरा तो नहीं गए और 6 लाख साल पढ़िया ने इस नमाजा तो कुरान पे याद है वह खाना मिनल काफिरीन वो काफिरों में से था अदे हुण नहीं बना पहले दहा पहले दहा क्या काफिर ते जे हिक नहीं पढ़ी नमाज ते न वत पढ़ हुए
ਉਹ ਆਦੇ ਮੈਂ ਛੜਾ ਮੋਮਿਨ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਛੜਾ ਮੋਮਿਨ ਨਾ ਲਿਖਾ ਕਰ ਅਲੇ ਫਲਾਮ ਨਾਲ ਰਲਈ ਕਰ ਮੈਂ ਅਲ ਮੋਮਿਨ ਹਾਂ ਜੇ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹੀਆਂ ਤਾਂ ਕਾਫਿਰ ਹੈ ਭਾਈ ਸਾਗਰ ਪਾਸ ਉਹ ਸ਼ੈਤਾਨ ਹੈ ਅਤੇ ਜੇ ਹਿੱਕ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹੀ ਤਾਂ ਵੱਡਾ ਮੋਮਿਨ ਹੈ ਉਹ ਰਹਿਮਾਨ ਹੈ तुहारे चु अरमान उन्हा बंदा ते ज्यादा लगता है जेड़े सामने बह के मुंह घुट्टी बैठे रहने ते बहर वंज के मुंह खोल रहने मेहरबानी भाई हो गई है अली मुश्किल कुशा हूँ मैं गिनती करा तो पांच सात मिनट ज्यादा लग वे सन तो मैं अपने टाइम में दह मिनट घट पढ़ूँगा ये जितने बैठे हो तुहाड़े चू कोई है जेंदा शैतान दे काफिर होवन ते शक होवे ते रहमान दे मोमिन होवन ते शक होवे कोई है तो दसो शैतान काफिर कोई नहीं जेड़ा कुरान दी हिकायत दे मुनकर है वो आप काफिर है ते कुरान दी आयत पे याद ये शैतान दे बारे इस तकबरा वकाना मिनल काफिरिन तकबर कीता है वो काफरा चूहा वो काफिर है अल्लाह के ना डिठे नहीं जेड़े असमाउल हुसना इन नड़ीनवे ना तो डिठे उस नहीं आऊँ तो एक हज़ार एक ना आऊँ नाजिल थे क्या मोमिन कोई नहीं अल्लाह बोलो यार हैं अल्लाह मोमिन है शैतान काफिर है अल्लाह कदा पढ़िए वो आबिद नहीं हो माबूद है अल्लाह पढ़िए कदा ते शैतान को नहीं पढ़िया हूँ सोच वो पढ़ के क्यों काफिर न पढ़ के क्यों वड़ा मोमिन है अल्लाह कला नमाज पढ़िए अच्छा असा जाकिर लोग जी चार पांच मजलसी पढ़निया हो ना ते जिम्मे हूँ मैं निरन्ने हाँ खड़ा पढ़दा अगली मजलिस ते वैसे उत्थे ही जे खांदा तो वह पढ़दा है इवें जी चार त्रै चार पांच कट्ठिया होवे ना तो नहीं वो शाम वे मंज नसीब थे पांच बजे बंदा सोचेंदा यार वो रोजा च रखा रोटी नसीब तो नहीं थी हूँ अल्लाह ते सवाल कर भी खांदा पींदा तो उवें ना है रोजे की नीयत च कर वद्दा उवें हर जाते होने हज का इरादा च कर देंदा उवें हर कहे को बैठे ज़कात की नीयत च कर ना ज़कात देने ना हज करे ने ना रोजा रख दें ना नमाज पढ़ दें वत मोमिन क्यों सरवे ने अरे वड़ा तीर मरे सन मुरानिया आले कलमे हक आखण की वजह तू तेकू वत सड़े सन नहीं ए न सड़े सन तो किथे बई जाते तेको मैं चभिजे सा अज आई गई है तो इन्हें को हक वाली गल दस दस कुरान चू मोमिन बंदा नमाज रोजा हज ज़कात नाल नहीं बनता मोमिन बंदा बनता है चार कमां नाल अल्लाह दे ओ कम मैं करेंदा बैठा मोमिन बंदा बनता है चौदह ते सलवात पढ़न नाल अल्लाह दे मैं हर वेले पढ़ता बैठा कौन ही पढ़ता बेटा हैं अल्लाह सलवात पढ़ता बैठे अच्छा हूँ मैं जो तो आपको आखा सलवात पढ़ो पढ़ सो जय नहीं पढ़ी हाथ खड़ा करे ये कहाँ पढ़िए इन्हें मतलब है वह तो तुसा रसूल तू ही ज्यादा मने दे ओ जाकिर मौलवी को मैं ना को सलवात दा आखा ही ना मैं को नहीं आखा केड़ी किताब बिचे मैं डू टक्के दा बंदा सलवात दा आखा ता तू शक नहीं करेंदा मोहम्मद सवा लख दे मजमे च हाथ दिखावे ता किताब दा पुछ दे मेहरबानी भाई मेहरबानी मेहरबानी दुआ होंदी हुआ है जेरी दिलों निकले क्या अल्लाह सलवात कोई नहीं पढ़ता
हाँ इन अल्लाह व मलाइकातहु युसल्लूना अलन नबी न्याज च न कटावे दिलो नीते नहीं हाँ या अय्युहल लजीना आमनु सल्लू अलैहि व सल्लमु तस्लीमा अदे मैं पढ़दा मैडा सुन के फरिश्ते पढ़ देन लगो पिया दे ईमान आले पढ़ेन सारा कुनी सी आखा बेईमान ते अल्लाह दरूद वाजिब नहीं कीता अली वाजिब किवें करे मुका छोड़िए चार काम इन जेड़े अल्लाह करें दे उत्ता हूं ता मोमिन सरवें दे अदे मोमिन बंदा बन दे चौड़ा ते दरूद पढ़न नाल मैं अल्लाह पढ़दा बैठा मोमिन बंदा बन दे कायम दा इंतजार करन नाल मैं करेंदा बैठा कौन करेंदा बैठा हैं तेरी मैं सुकी गाल मन वजा तो तू मेरी आयती न मने फंताजेरू इन्ने माकुम में नल मुंताजरीन अदे मेरे कायम दा इंतजार तू ही कर नमाज पढ़ दे मौलवी दी माइयत च कायम दा इंतजार कर ए ओ कम में ही कम च मैं ला शरीक ही तेरे नाल शरीक हां बारहवीं सरकार दी दुआ मंगी करो इथो मंगी करो ते ए ना आख करो बे जल्दी जल्दी वाती दे रे हुणे मतलब बारवा इमाम तक अपनी दादी दे हक दा वास्ते हुणे आ इथा ही आ पहले इथा ही आ मैं गलत खड़ा पढ़दा तो पहली तलवार मेडी गर्दन ते चला मैं भाई सागर बास मैं मौला अमीरुल मोमिनीन दे हरम च वांच के मजलिस पढ़ी है ना तो मैं वीडियो पई है मैं मौला को आके मौला इतना गुंगे आने जबान मंगन मैं जबान घिन के आया तो तेको हाजिर नाजिर समझ के पिया दा जो मैं करदा तो मैं को गुंगा करके भेज वगरना जेड़े अली नहीं सुन सकते वो अखा तो डोरे थी वजने इतना ही डोरा कर बारह बारवा अफजल है अली अफजल है बोलो बारवान अगू खड़सी ईसा दे अली अगू खड़सी बारहवें दे ए चुके वतन इलाके वसेबे इतना ही बुजुर्ग पढ़ते हैं तो उतना ही आए खड़े हैं तो सारिया नस्ल ही सिरात मुस्तकीम ते रही हैं तो इतना आ खड़सन मैडा एहतराम प्यो दी वजह तो है तुस मनो ना मनो मैं कुछ पते मेरी उम्र तू वे होने मैं कुछ बाबा से लेने भाई बाबे का पुत्र है तो मैं उही बाबे का ना ना सुन संगा तो बंदे आख सन बाबे का नहीं जेड़ा गोडा ते हाथ लवावे अली दी वजह तू काला अमामा पावे अली दी वजह तू वत अली ना सुन संगे हाँ बारवा अफजल है अली अफजल है काबा अफजल है या नमाज अफजल है सजे खबे मुंह करके पढ़ नमाज रे कबूल थी दी तो साबित होया तेरी नमाज मोहताज है काबे दी नमाज मोहताज है काबा अफजल है नमाज तू अली अफजल है बारहवें तू हूं कोई बंदा मैं को आके सही जुलो सही घर थोड़ा तो अपने घर जुलबाओ प्यू मारे को बैठक ते नबान ले चंगा लगसी मैं को जेड़ा अबे को बैठक ते नहीं बहन लेंदा मैं को आते सही घर जुलबाओ शर्म कर अली को नमाज इच नहीं देख संगदा बारहवें को काबे च की में देख से मेहरबानी ए दू कम ठीक दू गाल नहीं दसा छोड़े दू रह गई अल्लाह दरूद पढ़ दे पढ़ दे हाँ अल्लाह इंतजार करें दे अल्लाह नबी पे अली दा इकरार
गवाही दें दे किवें दें दे दसा दसा नबी दी भी गवाही दें दे अली दी भी गवाही दें दे अदे फशहदो व आना माअकुम मिन शाहिदीन अदे तुसाई गवाही दो ते मैं तुहाडे नाल गवाही देंदा बैठा आना माअकुम मिन शाहिदीन मैं अल्लाह ही तुहाडे नाल गवाही देंदा बैठा अल्लाह गवाही देंदे कि नहीं देंदा बोलो यार ते चौथा कम पते केड़ा करेंदे अल्लाह पहला कम करें चौदह तिसलवात दूजा कम करें कायम दा इंतजार तीजा कम करें नबी ते अली दा इकरार चौथा कम अल्लाह करें कोई करे ना करे वादे मैं पहले दरूद पढ़दा वत इंतजार करें ना वत इकरार करें ना वत अली उन वली उल्ला दे मुनकर ते लानत करें ना अल्लाह दे मैं लानत करे ना कहने ते लानत करे ना आदे फाबे मा नक्सहिम मीसाकहुम लअन्नहुम वजअलना कुलूबहुम कासियतन युहर्रिफून अल्कलम अन मवाज़िह अदे जिना मीसाक त्रोड़े ना मीसाक उठा आखाने जो परसों अल्लाह जदा मीसाक गिदाई ते तेरे कोल नमाज रोजे दा मीसाक ना सी गिदा त्रै गवाहियां उत्थां आखा ने जो परसों जिन्हें मीसाक तोड़े लअन्नहुम उन्हां ते मैं लानत कीती है उन्हां ते मैं क्या कीती है वजअलना कुलूबहुम कासियतन इन्हां दे दिल सख्त थी गए इन्हां दे दिल इन्हां दा कोई अपनी मर वञे तो उहदे ते नहीं रोंदे एडे सख्त न इन्हां दे दिल सख्त थी गए अगो प्यादे युहर्रिफून अल कालिमा अन मवाज़िह अदे की हो जाए लोग इन मेरे कालिमात को अपनी असल झा तू हटा छुड़े कालिमात को अपनी असल झा तू क्या करें न हटा छुड़े ने कालिमात हीन कौन अल्लाह दे कालिमात हिन कौन फतलक्का आदम मिन रब्बिही कालिमात फताब अलैहि इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम अदे उहे कालिमात जेड़े आदम सिखे हैं अपने रब कोल ताहा मन के कबूल थई यूं दी तौबा ओ तौबा कबूल करने वाला मेहरबान है मेरे छीवें इमाम तो पूछा गया कालिमात क्या हन फरमाया आदम चाली दिहाड़े असा पंजां दा वास्ता देंदा रहे एनी अल्लाह दे कलिमात आदम वास्ता देंदा रहे बेहक मोहम्मद व अली व सैयदा वल हसन वल हुसैन ते कुरान पे याद है जागीर फताबा अलैहि तहा तौबा कबूल थई फताबा अलैहि तहा तौबा कबूल थई जो ओ कलिमात दा वास्ता देंदा रहे तू पियो है या आदम तेरी सहूलत वास्ते तो हुण रात कोई नादरा दा दफ्तर खुला आउंदे या पियो भी आ बना या इंसान बन अब्बा आदम चाली दिहाड़े अली दा नां ना चावे तौबा कबूल नहीं थींदी तू अली दा इनकार करके नमाज़ां वादा कबूल करवाना है अरे मेहरबानी से शुक्रिया हैदरी अल्लाह दे मेरे कलिमात को हटा छुड़े निन कलिमात को हटा छुड़े निन हटाने के कुआ दिन मैं खड़ा अपनी जाते हैं हटा छोड़ो बंदे एक्शन पढ़दा ठीक ठाक खड़ा हा हटा दिता ने ओ बैठा हा साउंड आला साइड ते अपनी जाते कावड़ जो लगी है बानी को उठा छोड़ेस कैमरा नहीं पिया चलदा कैमरे आले दा हटा छोड़ेस पखे जो बंद थी गए पखे हटा छोड़े
इन्हें मतलब है खड़ा अपनी कैमरा अपनी जाते साउंड वाला अपनी जाते मैं जाकर पढ़ाने वाला अपनी जाते हटा छोड़न तो हाडे चू कई बंदे को गरीब समझ के कोई बंदा बाहर सट आवे वाजे बहर वन इथा न बे काली ना पियां विछियन बानी मजलिस वही दिखा दी नपी वदा होवे ते आके यार तू मालिक है इथा ही गिती आवे ते तेरे सामने कुर्सी ते चबलावे जनाब दे पल्ले के रहे वैसी ताए फर्श ते नहीं बहन दिता मालिक कुर्सी चढ़ती है अली उन वली उल्ला दे मुनकर तेरे पल्ले क्या रहेगे ताए अली को विलायत अली जात नहीं बहन दिता शबे मेराज अल्लाह अपनी कुर्सी चढ़ती है मौला तोला टुराया कबूल करे ओए ओंदे बारे शक न कर जे को अल्लाह बलहावणा होवे ता अपनी जाते बलहेंदे मोहम्मद खणावणा होवे ता अपने मूढ़ा ते खणेंदे हाँ हाँ समावणा होवे ता अपने बिस्तर ते समेंदे वाता खणा जी आखो तो ठीक है सारिया गाल ही ठीक इन ते अब्बा नहा पढ़दा ना पहली गाल ता है बाबा लानत नहीं इवें उबाहल न की थी करो दीन पहुंचे रफ्ता रफ्ता असा कोई सैयद इथा आउंदे आसे उन आउंदे आसे ना उनू क्यों टुरे हैं उथा अमन होंदा तो उथा ही ना रह वेंदे उथा जुल्म है तकिया करके आए हैं इतना जुल्म है जो शौहर बीवी को नहीं दसेंदा जो मैं सैयद हां फिरा फिरा को नहीं दसेंदा जो मैं मोमिन हां हद तक तेरा चौथे इमाम दा पोतरा है जैद शहीद अल्लाह धी अता की दुआ मंगा दुआ मंगी मैं अल्लाह इन रिश्ते आवन पे वैसन मर वे मंगी आपिस दिती आपिस कजा कर गई धी दी कबर ते रोंदा बैठे दोस्त नाल लिया क्यों आके आप मौत मंगी वत क्यों रोने फरमाया वास्ते रोना मैं धी कोई ना नसा संगा जो असा सही आद यार केड़ा औखा पहुंचे दीन तेरे तई जेड़े धिया को नहीं नसा संगते जो असा सही आद उतक ऊंची आवाज ना लाखे ना तू अली वली उल्ला पढ़ तेरा इम्तिहान है अलिफ लाम मीम अहसे बन्नासु अन युतरकु अन यकूलु आमन्ना वहुम ला युफ्तिनून तुसा क्या आधे हो छड़ा मोमिन सरमावन नाल तो कुछ छोड़ दे सू थोड़ा इम्तिहान न गिन सू मालिक तो कोई इम्तिहान ही सुरखुरू करे अगर पिछे कोई बुजुर्ग ना पढ़दा तो वह को कहीं दसाया ना उनका कोई कसूर नहीं वो अजादार हैं वो मोमिन हैं मालिक उन्हें मगफिरत करे मालिक तो को यकीन नाल अली दी विलायत पढ़न की तौफीक अता करे कला कमरा वदा गुलेंद है मैं को वखरा कमरा लभे मैं धी को राज के रोवा मरहबा मरहबा वखरा कमरा लभे मैं धी को राज के सही रो केड़ा पियो ते केड़ी धी मेरा ख्याल है मुहर्रम दे करीबी आयाम मैं को ना दसना चाहिए ते ना तो को पूछना चाहिए उहा धी जड़ी कल ही रह गई है ओहो प्यो जड़ा की है ते वत वल्ला वैसे जगह लाए के कसम है बिरादरा ने अहले सुन्नत ही चुके शिया कुल कसम चवामनी होवे ना तो जोर ने इमाम कोर्ट च लगा ते कसम चढ़े ए अलमी सामने मिंबरी सामने इमाम बरगा मैं गलत आखा तो मेरा आखिरी सा हो मेरे वास्ते तो पसीना ही लाए के कसम है हाँ जी तब हूँ दूर दी गाल इमाम जमाना दी गैबत कुबरा तू वड़ी कसम कोई नहीं जमाने च मैं को गैबत कुबरा दी कसम है हुसैन अकबर दी लाश ते एडा नहीं रुना जडन धी नाल विदे वदा करेंदा हा हुसैन बहु वदा रोंदा मरहबा मरहबा जलन धी नाल विदे वदा करेंदा हा ना हुसैन बहु रुना है बहु रुना है उस हुसैन को कोई धी घट प्यारी है उए तेरे रसूल दे शरीयत च हुक्म है बे जनादे नाल जड़ा टुरदा वेंदे ना उन्हें ते सलाम ना करो रोंदा वेंदे
उन्दे गमे च खलल न पाओ। तू फजाइल च बैठे कोई बंदा उठा सकता है, पानी को उठा सकता है, फलाना जाकिर साहब आया बैठा है, फलाने मेहमान है बैठे, मसाहब कोई नहीं उठाएंदा, कहीं को उठाएंदे ते बत जेड़ा बैठा लाश ते होवे मैयत आले को तो कोई हलेंदा ही नहीं, मुखल नहीं थींदा कोई। हुसैन बैठा हा अकबर दी लाश ते, अचानक सलाम खान जिब्राइल ही वेले हुसैन को आ परचाए, जड़ा हुसैन रस्ते चा, जड़ा हुसैन अकबर दी लाश ते आ, वेले तो अल्लाह ही मुदाखलत नहीं की थी। हुसैन अकबर दी लाश ते बैठा, अचानक मेरे इमाम दे मुंडा ते हाथ हैं, हुसैन अदे कौन है औखे ले मुदाखलत करण आला, मुतवेरा भी आदे मेरे देख न देख, हाँ मैं तेरी बीमार धी द कासिद, मैं को हाँ इंच निकली हुई तेरी हाय दी कसम है, हुसैन पुत्र दी लाश छोड़ दीती, पुत्र दो कांड कीती खड़ा है ते धी दी कासिद कोल पुछदा खड़ा है, जदन टुरावे मेरी धी रोंदी तो नहीं पई, मरहबा मरहबा सैयद अले, जदन टुरावे मेरी बीमार धी रोंदी तो नहीं पई, जेंदा कासिद हुसैन कोल पुत्र दी लाश छुड़ा देवे, पत्नी ओ धी हुसैन कीवें छोड़ी उस। इज्जत आला बंदा आवे ना, हुण तो खैर गड्डियां कारा मोटरां दा दौर है, इज्जत आले बंदे दा गेट भी आ खुलेंदे बंदी भी आ करेंदे, इज्जत आला बंदा कहीं कमरे च वेंदा पिया होवे तो दरवाजा कोई भी आ खुलेंदे निकले तो बंद। हुसैन तू वड्डा इज्जतदार कौन है, जेंदे अब्बास जें भेराई नौकर सलावण आले, तो यह सुनदा ना ना लाकरी नवाजीन कोल बे हुसैन आप दरवाजे बंद वदा करें दे, दरवाजे बंद करना बहाना हा, कोई झा वदा गुलें दे, कोई कमरा लभे, मैं धी को रज करो कमरा लभे, एक कमरे च रोंदा खड़े, मैं ज्यादा ज्यादा त्रै या चार मिनट पढ़ने, एक कमरे च रोंदा खड़े इवें दीवार ते मत्था ला के, अचानक मेरे इमाम दे कदमैन ते बस्ती मुरानिया आले दू हाथ हैं, सुचेंदे बैठे हो जो कहंदे हाथ हैं, ये उहे हैं जेड़े कटीज गए हैं। हुसैन पिछा निठे ते अब्बास है, हुसैन अखी साफ करण दी, अकबर दा बाबा रोनिया अखी नहीं लुक दियां, अगर मिजाज मुअल्ला ते नागवार न गुजरे तो गल करा, हुसैन आदे मैं तो सिख दा तू बोल, आदे सच दस धी सिवानी भी निभदी, सैयद आदे अब्बास मैं कुंदी दा विछोड़ा खा गए, अरे मेरा मनसब नहीं जो मैं मशवरे देवा, हुजी ते नौकर गल्ला कर तखड़ दे, मैं को दसा मशीयतुल्ला कौन है, हुसैन आदे मैं इरादतुल्ला कौन है, हुसैन आदे ई वक्त दम मैं आदे जड़ा हर शय आपे ओ न मने सी, सैयद आदे ओई मन वैसी निभदी नहीं, मैंने दई ना आदे क्यों नैने दा, सैयद आदे मैं ना चांदा कोई दूजी दफा मेरी माँ को मारे, मुसलमान एडा मेरे पुत्रा को नहीं मारना जेडा मेरिया धिया को मारना, मरहबा यार क्या रूहानियत है भाई, नौकर वाला सैयद आदे मना चांदा कोई दूजी दफा मेरी माँ कुमारे, ए धियां होंदियां दूर
दूर रहे के पियो दे करीब होनी ने बाबा मेरा वादा वफा थी वे मैं कोशिश खड़ा करा ना दूर रहे के करीब होनी पुत्र गलीच में ही पहने दिया नहीं पहनिया होनिया करीब एक नहीं होता जड़न थी पियो दे गलीच में ही पहनी है पते केड़ा नहीं होंगे जेड़े नी मुरानिया लियो थी टुरदी पई होंगी मियां अली तू गिन के मुजफ्फरगढ़ तक हिक्का माने हिक्का पट्टीए मैं को अपनी पट्टी दा पता है लोगों दा नहीं पता अपने इलाके दा पता है धी टुरदी पई होवे बैठी होई थी कुमा उठेंदी है मां मिल के अटवंजे पीछे भैणा मिलदी है भैणा मिल वन पिछे फिराओ मिल देन फिरा मिल वे घर दे दरवाजे ते सब तू आखिर ते पियो आओ के बई वधेंदा है पियो बई वधेंदा है धी गाली च बई पा के आ दिया तदे वधाइया नी जद मैं टुरी वेंदी मरहबा मरहबा अदिये बाबा गिन के दस मैं तेरे घर चोखा रही पियो बही वधेने दी गाली च बही पहनी है छुने दी नहीं बहु रोंदी है बिस्मिल्ला दी बहु रोंदी है सरदार मुतकान इज्जत आले पियो रोंदियां धियां को रुवे दे नहीं बल्कि थपकी ने सारा ने ना दिन आज पई वे नी कल थी वणे तेरे ससुराल आलां दी तरफों दावत वलीमा सा कोई दावत मैं आसा मरी दी मैं कला ना सा तेरी माई नाल घिना सा तेरिया भैणा ही नाल घिना सा तेरे भिराई नाल घिना सा गड्डी च बह के ओधी रोंदी वेंदी है जे को पता होंदा है कल बाबा सी जरा ओधी दा दादा कर जे को दी करे ले पियो बैठा दे मैं को राज के देख मैं नहीं वलना अकबर को राज के देख मरहबा शाला कूका कर बला पहुंचे हाय हुसैन तक पहुंचे बहन बकिए पहुंचे एक मातम वाला वैन है बुजुर्गंदा चाचे मुरीद बास लंगा मरहूम पड़दाई ते आखो तमे पढ़ छोड़ा एक मिसरा आखरी मैला लिखो है पहला बुजुर्गंदे पढ़ छोड़ा ये हुसैन ही में धी कुल बैठे रोकया दे होवे रब दे हवाले धी सुगरा जट सबर दे नाल निभा छोड़े बाबा डू मरलें दे करो वे नहीं निभदी एदी बड़ी हवेली है हुसैन धी दोड़े क्या दे चुप करके लगड़े घर मेरा बचड़ा ताक वाला छो जिन्हां दियां मोहरां होवन मातम दियां बाबा मैं को अकबर दसाए सतवी को वाला सैयदा दे सात को ना ता आठ को इंतजार करे आठ को ना आखिर हुसैन हा तेरे दिल ही छोवे हुसैन ते तेरी आंखें बेकरार थी नहीं नौ दना हुसैन दे मुंह चो निकले हुसैन दी ढा निकली है थी तो देख के आदा है जड्डा दी डावी दा ढल पोवे उतो सुरख आधारी चल पो हाथ नहीं आया सीने ते बाबा तू मातमी है बस समझे अकबर बाबा यो आखरी मिसरा मैडा लिखा है बाबा मैं कुए मिल जीवे मैं आखा सैयदा डक्की में मिला अदिये बाबा कपड़े मैले न थी उनी एक दफा मिट्टी दसाम हुसैन आदे वात ककरे से आदिये बाबा मैं कुसी ने ते इवें समा अजीवें सकीना समझिए
हुसैन दी कुसीने ते समाए समझी जा ते बे सागर बास हुसैन दी दी गल कीती है जड़ी हुसैन को हुण तई खा गई है। पियू दोने क्या दिए बाबा धियां टुरदियां रानी है या पियू टुरदे रानी है। हुसैन हां नाला क्या दे धड़कन क्यों तेरे आदिए बाबा जड़ी रात गुजरी है मैं डरा कला ख्वाब डिठा है सैयदा ने क्या डिठाई पियू तो दे क्या दिए डिठा ख्वाब भी चाले हे बाबा मैं दे पुर के को लग भागई इन लाशा तर दिया खून दे विच माहौल दी बदल फेदा गई। सलामत रहो बाबा।